वेलकम मैं धमाका के ब्लॉग्स में आप लोग का स्वागत करता हूँ। तो गाइस आप लोग तो वीडियो को देख ही लिए। बारिश देने से मौसम से ना क्या ही बताओ यार, कारण नहीं हो रहा है। मोबाइल चार्ज कैसा दे रहा हूँ आप लोग तो देख ही लिया कैसा दे रहा हूँ। आप लोग कैसा दे रहा है। एक जनरेटर लेके आओ और मोबाइल को अच्छा से चार्ज कर दो, कंप्लीट चार्ज। किसी किसी ने चार्ज करने के लिए लेके आता तो 5 रुपीज़ ले लेना। एक मोबाइल पे बड़ा मोबाइल है तो 10 रुपया ले लेना, बहुत अच्छा होगा। क्योंकि अभी बारिश का मौसम से कपड़े अभी भी नहीं है, ऐसा ही नंगा हूँ क्या ही बताऊँ। तो नीचे भी नंगा भी है, नहीं देखना है तो वीडियो को देखो।